See, it's a wonderful film. So I have done the sound design for entire film. So my job was to do the sound design, and then the mix is done by David Changma. He's also an Oscar member. And then music is done by the legend, great Iliyaraja sir. So it is, since it's a film for the children, no? So that's why the entire film is made musically. You know? So that film has more than 11 songs, and all the songs were created by the legend itself, and then also the background also done by sir. So we just, instead of you know Bollywood, most of the time we have been doing lots of action films and other stuff, so, but we have to treat this film in different way from childish mindset point of view. So that's how we have done the sound design for this film. I am an active member of the Academy Oscar, so I am a voting member. So I have been doing voting for the Oscar award for last 7 years, since 2017, and also I am a member of the MPSC, the Motion Picture Sound Editors USA Hollywood, and also I have won national award and state award for different films, including IFA also. So sir selected me for the sound design for this film, so just I have done it. Thank you very much. बहुत अच्छी लगी. सेकेंडली म्यूज़िक स्कूल बहुत अच्छी लगी. काफ़ी सुना था इस फिल्म के बारे में, और इस फिल्म में एक बहुत ही संजीदा जो मुद्दा है, वेरी सीरियस इशू, उसको बहुत ही हल्के फुल्के वे से दिखाया गया है, और एक बहुत ही सीरियस मैसेज लोगों को कन्वे होगी. एंड आर्ट एंड कल्चर की इम्पोर्टेंस के बारे में बताया जा रहा है, और आर्ट ऐसी चीज़ है जहाँ आर्ट जीवन को सिखाते हैं, लाइफ को समझने के लिए आर्ट को समझना बहुत ज़रूरी है. और बहुत खूबसूरत फिल्म है, सब लोग आइए देखिए. और सेकेंडली आई एम वेरी इम्प्रेस्ड बाय ओजू बोरुआ, उन्होंने बहुत ही अच्छा काम किया है. ही इज़ वेरी नेचुरल, एंड ऑल द बेस्ट फॉर म्यूजिक स्कूल टीम. थैंक यू सो मच. सी, एक बहुत डिफरेंट ट्रीटमेंट है मूवी का, और ये म्यूजिकल के थ्रू स्टोरीज बताया गया है. और मैं सोचता हूँ कि एज अ फर्स्ट अटेम्प्ट ऑफ द डायरेक्टर, ही हैज डन ए ग्रेट जॉब. पेयरिंग शर्मन का श्रेया का बहुत अच्छा है, एंड ओजू हैज बीन ए ब्रेथ ऑफ फ्रेश एयर. यू नो, इट्स वेरी फ्रेश. ओजू का एक्टिंग बहुत फ्रेश है. सो दैट वाज़ आई जस्ट सेड कि वो पेयरिंग बहुत अनकन्वेंशनल है. सी, श्रिया एंड शर्मन आर बिग एक्टर्स, एंड दे हैव एक्चुअली टोन डाउन देमसेल्फ एंड कम टू एन यू नो वेरी कम्फर्ट, जिसको बोलते हैं ना कम्फर्ट मूवी. आई कैन कॉल इट अ वेरी ईजी कम्फर्ट. द होल फैमिली शुड कम एंड वॉच, बिकॉज इट्स अ फैमिली मूवी और सबको अच्छा लगेगा. इट्स अ फील गुड मूवी. अगर पूछा जाए कौन सा जॉनर में आएगा, तो इट्स अ वेरी, इट गिव यू अ नाइस फीलिंग. कुछ यू नो, इट्स ए ईजी फील गुड मूवी, एंड सबको पसंद आएगा आई थिंक. एंड ओजू स्पेशली झानुदा का बेटा है. झानुदा इज अ आइकॉन इन असम. ही इज ए पद्म भूषण, पद्म विभूषण, आई डोंट नो, ही हैज डन सम आइकॉनिक मूवीज. उनका बेटा तो अच्छा करेगा ही करेगा, एंड इट्स ब्रिलियंट, अमेजिंग स्टफ बाय हिम. It's a wonderful message to the world, actually. Very relevant theme, and we have seen the children today, they are under pressure to excel in academics. And most of the times, another important aspect, you know, the simple joys of life, they're, you know, leaving it behind. And the movie is trying to, you know, put it into the mind of the common man that, you know, academics is not only the thing, mental health is important. Arts, music, everything is giving importance to mental health, and wonderful theme, but presented very entertainingly. The actors have done really well, amusing, the serious theme presented in a wonderful way, and I really wish the entire team best of luck for the movie. Music School is an amazing movie. I mean, it's come up very well, and you all have released it at the perfect time, kids' vacation.
I think all the kids should watch this movie, especially the character Ozu. I mean, he's amazing. He is acting very well. And Bollywood should obviously get some new talent like this. And we would love to see such movies again and again. And kids are really enjoying the movie. Thank you. मुझे ये फिल्म बहुत अच्छी लगी इसमें जो मोटिवेशन था, उसमें जो ये था मोरल था, बच्चों को कभी पढ़ाई करने के लिए फोर्स मत करो, वो मेरे को बहुत अच्छा लगा। मेरी मम्मी भी मेरे को हमेशा ऐसा मोटिवेट करती है। बस हो गया। जो मम्मी पापा का प्रेशर जो बताया गया इधर, वो एक्चुअली ट्रू है। मेरे बहुत जो दोस्त है उन लोग के कारण, लाइक हम लोग जब कोई प्लान्स बनाते बाहर जाने का, सो इन जनरल दे आर लाइक कि सॉरी मैं नहीं आ सकता, मेरी ट्यूशन है, पढ़ाई है एंड ऑल। बट मैं जैसे एज अ एथलेटिक स्टूडेंट, तो मैं काफ़ी रिलेट कर सकता हूँ जो लोग एक्स्ट्रा करिकुलर एक्टिविटीज़ करना चाहते हैं, क्योंकि तुम्हारे पास बैलेंस करना बहुत एक डिफ़िकल्ट काम होता है। तो ये मैसेज जो देना चाहते हैं एज फॉर स्टूडेंट्स, बहुत अच्छा है। एंड आई गेस ये ज़्यादा लोगों को, मम्मी पापा को स्पेशली समझना चाहिए बच्चे लोग को, कि जो उनका इंटरेस्ट है उसमें यू हैव टू मोटिवेट देम, सो दैट नॉट ओनली इन IITs, MITs एंड बिग कॉलेजेस, बट ऑल्सो इन देयर लाइफ दे अचीव समथिंग बिग। अरे इट्स अमेजिंग लाइक टू सी द होल द चिल्ड्रन्स स्क्वाड टू एक्ट, इट्स वेरी अमेजिंग। दे आर वेरी नेचुरल विद इट, बिकॉज या पीपल एक्चुअली आर लाइक दैट इन जनरल। थैंक यू। हाँ, बहुत बढ़िया। एक तो ये मैं फिल्म के बारे में बोलना चाहूँगी कि जो इसमें दिखाया जा रहा है, इट्स अ वेरी सीरियस टॉपिक जो आजकल के बच्चों को एंड स्पेशली पेरेंट्स को, यहाँ पे इट्स अ लर्निंग फॉर द पेरेंट्स दैट इस तरीके का जो एक बच्चों के अंदर क्रिएटिविटी होती है, उसको बहुत ही बचपन में, बहुत अर्ली स्टेजेस में मार दिया जाता है। दे आर जस्ट टॉट टू स्टडी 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 बिकॉज इट्स अ कॉम्पिटिशन आउट देयर। और ये बहुत अच्छे से इतने फन वे में दिखाया गया है ना, सो इट्स लाइक कि हम इस फिल्म से बहुत कुछ सीख सकते हैं। एंड ओजू के लिए बोलना चाहूँगी कि आई हैव सीन हिम ग्रो इन फ्रंट ऑफ मी, सो इट्स लाइक कि ही हैज़ डन दिस ब्रिलियंटली। इतना फन लविंग कैरेक्टर उसे दिया गया है एंड ही इज़ ओजू, ओजू इज़ इन द फिल्म एंड उसके जो वो दिखा रहा है, ही इज़ लाइक दैट इन रियल लाइफ ऑल्सो। एकदम फुटबॉल में ही इज़ अ मास्टर ऑफ दैट। और इस तरीके की एक उनके फादर की वजह से ही हैज़ ग्रोन अप इन दिस काइंड ऑफ एन एनवायरनमेंट जहाँ क्रिएटिविटी ऐसे अपने आप ही आ जाती है, सो वो बहुत नेचुरल है। वॉट एवर ही इज़ डन, ही इज़ डन इट सो नेचुरली एंड थैंक्स टू दिस मूवी दैट ही केम थ्रू अ वेरी ब्रिलियंट डायरेक्टर एंड द म्यूजिक दैट दे हैव गिवन इज ब्रिलियंट। सो वी लव्ड, वी टिल नाउ वी आर लविंग इट, सो थैंक्स फॉर। About the movie, I just want to say it's a lovely movie. It's a lovely movie. We can watch it with our family and friends and everybody because it like encourages children to learn music and other drama and fun activities, take part in them and then actually make a career out of it, because nowadays not a lot of people are doing it, but soon people will be inspired and then more they will do it. Yeah, lovely character, lovely acting, I have to say, hats off. तो मेरे को ये फिल्म देख के बहुत अच्छा लगा है और स्पेशली ओजू का कैरेक्टर सबसे बेस्ट लग रहा है मेरे को, क्योंकि वो भी फुटबॉल खेलता है, मेरा फुटबॉल फेवरेट स्पोर्ट है और मैं एज अ हॉबी नहीं खेलता, एज अ खेलना चाहता हूँ आगे जाके। और वो जैसा एक्ट कर रहे हैं वैसा मेरे को भी देखना है, ऐसे एक्ट्स देखना है। आपकी मम्मी कितना मोटिवेट करती है? मेरी मम्मी मेरे साथ रहती है, मेरी मम्मी मेरे को बोलती है कि तुम खेलो जाओ चलेगा, बस पढ़ना, बस उतना बोलती है, पढ़ाई भी करो और स्पोर्ट्स भी खेलो।